क्या ठीक वो शुरू करना नहीं कुछ नहीं नहीं भैया ठीक है सब बाद में होगा भैया इस तरफ कम जाएगा दिन भर रहेगा पसीना इधर बड़ा बैठेगा को जल को कोनिक बनाया है तो पॉइंटेड बहुत काम है
देखो जरा हाँ यार अलग नहीं बट अभी वो लोग को उसको यूज़ कर रहे हैं जस्ट टू गेट सम ब्राउनी पॉइंट्स की भैया हमारा जिम्मेदारी नहीं है, इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। नहीं नहीं शेविंग करना। Yeah, boom. थोड़ा घूम लीजिएगा। गर्दन वर्दन फोड़ दे पहले, गर्दन काम
पानी में तो स्लिप कर तेल लगा हुआ है ना, तो स्लिप कर